देख रहे हैं असम का ये हाल है। दोस्तों असम में बाढ़ ने इतना ज्यादा त्राहिमाम मचा दिया कि जानवर तो जानवर, इंसानों को पूछने वाला भी कोई नहीं है। हर तरफ जो है तबाही का मंजर है। लोग देख रहे हैं किस तरह अपना खाना पानी का इंतजाम कर रहे हैं। हर तरफ जो है त्राहिमाम ही त्राहिमाम है। अब तक कम से कम 100 के आसपास लोगों की मारे जाने की खबर आ चुकी है। तो बाढ़ ने इस तरह वहां कहर मचाया है, लेकिन सरकार भी अभी तक इसका कोई ठोस कदम नहीं उठाई है। उनका कहना है कि प्रकृति से हम लड़ नहीं सकते हैं। तो भाई साहब, लड़ नहीं सकते हैं लेकिन उससे बचाने का उपाय तो कर सकते हैं। सैकड़ों बांध बने, लेकिन सब भ्रष्ट नेता लोग के कारण सब टूट गए। उस हिसाब से नहीं बने कि वो पानी को मजबूती से रोक सके। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए कि कम से कम देखने वाले लोगों की आंखें तो खुले और सरकार तक ये बात पहुंचे। चलिए शेयर कीजिए।